पुरानी कहावत है ना कि आपदा में अवसर खोज लेना, जी हाँ, यह कहावत एकदम सटीक बैठती है गुलजार नगर में नूरानी बेकरी के पास, जहां कुछ लोग खांसी की दवा को नशे के कारोबार में बदलकर मोटा मुनाफा कमाने का कारोबार करने लगे। जिस कोडीन खांसी की दवा की बोतल को बिना प्रिस्क्रिप्शन और एक बोतल से ज्यादा किसी भी पेशेंट को देने के लिए एफडीए की मनाही है, उस खांसी की कोडीन की बोतल को ऊंची कीमतों पर युवाओं को बेचकर मोटा मुनाफा कमाना और युवाओं में नशे की लत लगाने का कारोबार करने वालों पर नकेल कसते हुए भिवंडी क्राइम ब्रांच ने गुलजार नगर इलाके में एक गोदाम में छापा मारा, जहां से उन्हें 1600 कोडीन कफ सिरप की बोतल मिली और कोडीन की कफ सिरप का कारोबार करने वाले 2 लड़कों को क्राइम ब्रांच ने हिरासत में लिया है और आगे की जांच में जुट गई है कि आखिर जो कोडीन की सिरप बिना प्रिस्क्रिप्शन पेशेंट को एक बोतल मिलती नहीं है, तो इन लोगों के पास कोडीन की इतनी सारी बोतल आखिर आई तो आई कहां से।